अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसनैन। यार एक बात पूछनी थी, आखिर रोस्ट है क्या? हर बंदा कहता है उसने मेरा कंटेंट रोस्ट कर दिया, वो यूट्यूबर कहता है उसने मेरा कंटेंट रोस्ट कर दिया। आखिर रोस्ट है क्या? हमें जहाँ तक मुझे पता है भाई, हमने तो चिकन रोस्ट खाया है, हमें मुझे पता है दुम्बा रोस्ट होता है, इन चीज़ों का पता है। अगर आपको भी पता है रोस्ट क्या है तो काइंडली कमेंट, और लाजमी यार मुझे इंस्टाग्राम पर कोई ना कोई बंदा लाजमी बताए। थैंक यू।